তো হ্যালো আমার রাজমিস্ত্রি ভাইরা তোমরা কেমন আছো আশা করি সবাই ভালো আছো তো হ্যালো মেরে রাজমিস্ত্রি ভাই লোক আপলোক বড়িয়া হোঙ্গে সুস্থ হোগে তন্দুরস্ত হে ইসি মে কামনা কর্তাহ হুম আমি যে রাউন্ড সিঁড়ি ঢালাইয়ের কথা বলছিলাম আগে আরও দু দুটো ভিডিও তোমরা অবশ্যই দেখেছো तो हमारा यही ढलाईगुलो करते गुक्ट तो जिनिस माथा रखते हो जे भाई भीटर तो अवश्य यूज़ करवे मैं सबको बताता हूँ इसी तरह का अगर आपने सीढ़ी ढालाई करना है तो भाईवेटर ज़रूर यूज़ कीजिए जरूर व्यवहार कीजिए कारण है कि इस तरह की सीढ़ी में रॉड बहुत ज़्यादा होता है लोहा इसीलिए गैप छोटा छोटा होता है तो भाई बीटर नहीं यूज़ करेंगे तो अच्छी तरह से ढलाई अंदर नहीं जाएगा राफ़ हो जाएगा ढलाई बढ़िया नहीं होगा अगर कॉर्निक से या कोई लोहा से अगर हम उसको खिलाल करेंगे तो ज़्यादा अच्छी नहीं होता इसीलिए सबको बोलूँगा इस ढलाई करने के लिए भाई बीटर का यूज़ ज़रूर करना ताकि ढालाई बढ़िया सा हो यही ढलाई करते गए अवश्य ही সবাই একটু চেষ্টা করবে যে ভাইবিটার ইউজ করার জন্য কারণ মানে ঢালাই করার সময় এই সিঁড়িগুলো মানে ঠিকভাবে আমরা হাতে ঢালাই করলে ঢালাইটা ঠিকভাবে ভেতরে যায় না অনেক রাপ দেখা যায় জালি বের হয় এই জন্য বলবো ভাইভিটার ব্যবহার করার জন্য কারণ ভ্য ব্যবহার করলে কিন্তু ঢালাইটা খুব সুন্দর দেখায় চিকুন হয় এই জন্য সবাইকে বলবো একটু ভাইবিটার চেষ্টা করবে যদিও ভাইভিটার সবসময় পাওয়া যায় না কিন্তু এ ধরনের সিঁড়ি ঢালাই করতে গেলে অবশ্যই একটা ভাইভিটারের ব্যবস্থা করতে হবে তো সবই মিস্ত্রি লোক এই মে বাতও কি ভাইভিটার ইউজ কর না অচ্ছি তারা সে ঢালাই থাড়া নারাম কর না তাকে আচ্ছি তারা সে প্যাকিং হো हर जगह पहुंच जाए थोड़ा गिल्ला ढालाई होगा तो अच्छा होगा और भाई बेटा अच्छी तरह से मरना और इसी सीढ़ी का अगर आप नया देख रहा हो मेरे चैनल पे तो अगले दो दो वीडियो है इस तरह की सीढ़ी कैसे बनाएं किस तरह से नाप ले सब कुछ मिलेगा आपको पहले जो वीडियो बनाया मेरे चैनल में जाके अंदर देखिए तो बहुत सी आपको सीढ़ी की नाप की क्वालिटी की बहुत सी वीडियो आपको मिल जाएगा तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें और चैनल में तो है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद